नमस्कार, मैं डॉक्टर अशोक वर्मा, शिवा डेंटल एंड आयुर्वेदिक क्लिनिक, जो कि हमारा बेरी में है। और अभी लेटेस्ट में आपने देखा है कि बहुत सारी ऐसी बीमारियां चली हुई हैं जो कि सांस से संबंधित हैं। तो उससे बचने के लिए हमारे पास एक अच्छी और नई मेडिसिन आई है जिसका नाम है ब्रीथ केयर। इस ब्रीथ केयर से आपको अस्थमे की, नज़ले की, दमे की, सांस की कोई भी बीमारी है तो आप इससे ठीक हो सकते हैं। इससे हमारे पेशेंट पर बहुत सारा हमने रिजल्ट लिया है और ये 100% कारगर है। तो आप भी इसको लेकर अपने जो सांस की बीमारी है, दमे की, नज़ले की कोई भी प्रॉब्लम है तो उससे ठीक हो सकते हैं। थैंक यू सर।